आज हम बनाएंगे काढ़ा जो बहुत ही टेस्टी है और टेस्टी के साथ साथ ये काढ़ा हेल्दी भी है, जिसे बड़े तो पियेंगे ही, बच्चे भी बहुत पसंद से पियेंगे। और इस काढ़ा को आप सुबह शाम कभी भी पी सकते हैं। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो सबसे पहले एक पैन में मैंने यहाँ पे पानी को डाल दिया है। तो यहाँ पर मैंने 1.5 कप पानी को डाला है। आप यहाँ पर कप, ग्लास या कोई भी बाउल से इसका मेजर कर सकते हैं। और गैस को ऑन करेंगे। इसमें हम डाल देंगे दालचीनी का पाउडर। तो बहुत ही थोड़ा दालचीनी का पाउडर डालें। 2 से 3 पिंच मैंने यहाँ पे दालचीनी का पाउडर डाला है। आप यहाँ पे खड़ा दालचीनी होता है उसे भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे हम डाल देंगे बस 4 काले मिर्च को बारीक पीस लें, उसे डाल दें। या आप उसे कूट करके भी डाल सकते हैं। और इसी के साथ हम डाल देंगे यहाँ पर पुदीना का पत्ता। पुदीना का पत्ता बहुत अच्छी तरह से धो लें। धोने के बाद ही हम डाल देंगे। यहाँ पर 10 से 15 आप पुदीना का पत्ता को डाल सकते हैं। साथ ही हम डाल देंगे यहाँ पे 10 से 12 यहाँ पे तुलसी पत्ता। यहाँ पर मैंने इतने सारे चीज़ को डाला है। आप इसमें 1-2 चीज़ नहीं भी डालें तो कोई बात नहीं। और इसमें हम डाल देंगे अदरक। तो अदरक को आप कूट लें या इसका पेस्ट डाल दें या ऐसे ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ग्रेट कर लिया है अदरक को। अगर आपके पास पुदीना नहीं है तो कोई बात नहीं, आप बिना पुदीना का ही इसे बना सकते हैं, सिर्फ तुलसी पत्ता डाल करके। और अब हम इसमें डाल देंगे ये कच्चा हल्दी। ये कच्चा हल्दी मार्केट में बहुत ही आसानी से मिलता है, तो इसे भी हम ग्रेट कर लेंगे। अब कच्चा हल्दी की जगह हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने हल्दी को ग्रेट कर लिया है। अगर आपके पास कच्चा हल्दी या इसमें से कोई भी एक चीज़ नहीं हो तो कोई बात नहीं, आपका काढ़ा वैसे ही टेस्टी बनेगा और हेल्दी भी। तो इसे हम 2 से 3 मिनट के लिए ढक देंगे। गैस को हम मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे इसे हम अच्छी तरह से बॉयल कर लेंगे। यानी जितना काढ़ा है हम उसका, जैसे मैंने 1.5 कप पानी डाला है और मैंने 1 कप चाय को बनाया है, यानी काढ़ा को। तो यहाँ पे देखिए मेरा 1 कप पानी हो गया है। आप पानी कम ज़्यादा भी थोड़ा हो तो कोई बात नहीं। और इसी के साथ हम डाल देंगे यहाँ पर गुड़। तो 2 चम्मच के करीब मैंने यहाँ गुड़ को डाला है। आप यहाँ पे चीनी या हनी या बिना गुड़ के भी बना सकते हैं। काढ़ा हल्का ठंडा होने के बाद ही पिएं। गैस को बंद कर दें और इसे कुछ सेकंड के लिए ठंडा कर लें। ध्यान रहे इसे बहुत गर्म नहीं पीना है। मैं सजेस्ट करूँगी कि आप कोई भी चीज़ को ज़्यादा गर्म ना पिएं, जैसे दूध, चाय या काढ़ा। उसे कुछ सेकंड ठंडा होने के बाद ही आप उसे पिएं। और यहाँ पे हमारा बहुत ही टेस्टी और हेल्दी काढ़ा बन के रेडी है, जिसे बड़े तो पिएंगे ही, बच्चे को भी आप इसे दे सकते हैं। तो बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे, क्योंकि इसे कड़वा मैंने नहीं बनाया है। तो इसे आप ज़रूर ट्राई करें।